मैं भारत को भारतीयता की मान्यता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं, उस काम में लगा। गले की कुछ बीमारियों की बात करें, गले में इन्फेक्शन होता है, टॉन्सिलाइटिस की बीमारी होती है, इसकी सबसे अच्छी दवा है हल्दी। हल्दी ले लीजिए आधा चम्मच और डायरेक्ट इसको मुंह में अंदर खोलकर गले पे डाल दीजिए। मुंह खोलिए, चम्मच में आधा चम्मच हल्दी भरिए और अंदर ले जाके उसको गले में डाल दीजिए और मुंह बंद करके थोड़ी देर बैठ जाइए। तो ये हल्दी लार के साथ गले में नीचे आएगी और एक ही खुराक में आपकी गले की हर बीमारी ठीक हो जाएगी। टॉन्सिलाइटिस ठीक होता है एक ही डोज, सिंगल डोज। इन्फेक्शन ठीक हो जाता है गले का एक डोज। गले की सूजन ठीक हो जाती है, गले की खिचखिच दूर हो जाती है। बहुत अच्छी दवा है। आगे चले, गले और छाती से जुड़ी हुई खांसी एक बीमारी है, कफ। इसकी सबसे अच्छी दवा एक तो हल्दी है, दूध में हल्दी डाल के पीजिए, ये बहुत अच्छी दवा है। दूसरा, हल्दी को शहद मिला के चाटिए, ये खांसी की बहुत अच्छी दवा है। हल्दी, शहद और उसमें थोड़ा सा अदरक का रस मिला दीजिए, बहुत अच्छी खांसी की दवा है। आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच अदरक, अदरक माने अदरक का रस, और आधा चम्मच शहद, ऐसे बना दीजिए और दीजिए, बहुत जल्दी खांसी ठीक होती है। और हमारे घर में कई बार ऐसी हालत होती है कि खांसते खांसते चेहरा लाल हो जाए, ऐसी खांसी में बहुत अच्छी दवा है, आधा चम्मच अदरक का रस लीजिए, आधा चम्मच पान का रस लीजिए, पान जो हम खाते हैं, और आधा चम्मच शहद, ये तीनों को हल्का गर्म करके ले लीजिए तो खतरनाक खांसी बहुत जल्दी ठीक होती है। बहुत खराब खांसी, वूपिंग कफ जिसको कहते हैं, वो तुरंत ठीक हो जाता है। और एक खांसी की दवा है, अनार के रस को गर्म करके पीना, ये खांसी को बहुत जल्दी ठीक करता है। और एक अच्छी दवा है, अमरूद है ना, अमरूद, इसको गर्म करके खाना, ये तुरंत खांसी को ठीक करता है। ठंडा अमरूद खाए माने कच्चा ताजा, तो ये खांसी बढ़ा देता है, लेकिन इसी अमरूद को सेक लो आग पर, फिर खाओ, तुरंत खांसी खत्म करता है। और खांसी की एक दवा है, काली मिर्च, गोल मिर्च, इसको मुंह में डाल लो, चूस लो, खांसी ठीक हो जाती। अदरक का छोटा टुकड़ा मुंह में चूसो, खांसी ठीक हो जाती। सब सुखी हों, सब निरोगी हों, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःख भाग्।